किताबे हयात से जुबूर 139 इलाही हमादानी मीर मोगन्नी के लिए अज दाऊद। ऐ खुदावन, तू मुझे जांचता है और तू जानता है, तू मेरा उठना बैठना जानता है, तू मेरे ख्यालात को दूर से समझ लेता है, तू मेरा चलना और लेटना परखता है और मेरी सब राहों से वाकिफ है। इससे पेशतर कि कोई बात मेरी जुबान पर आए, देख है खुदावन, तुझे कामिल तौर पर मालूम है। पीछे से और सामने से तू मुझे घेरे हुए है और तू अपना हाथ मुझ पर रखता है। ये मार्फत मेरे लिए नहायत अजीब है, ये बुलंदो बाला है, ये मेरी समझ से बाहर है। मैं तेरी रूह से कहाँ जाऊँ और तेरे चेहरे से कहाँ भागूँ? अगर मैं आसमान पर चढ़ जाऊँ तो तू वहाँ है, अगर मैं आलमे असफल में जा उतरूँ तो तू वहाँ भी मौजूद है। अगर मैं फजर के पर लगाऊँ और समुंदर की इंतहा में जा बसूँ तो वहाँ भी तेरा हाथ मेरी हिदायत करेगा और तेरा दस्ते रास्त मुझे संभालेगा। अगर कहूँ कि कम अज़ कम तारीकी मुझे छुपा ले और नूर की बजाय रात मुझे घेर लेगी, तो तेरे सामने तारीकी भी तारीक नहीं और रात दिन की मानिंद रोशन होगी। तारीकी और नूर तेरे लिए यकसा ही हैं। तू ही ने मेरे गुर्दों को पैदा किया है और मेरी माँ के बतन में मुझे तरकीब दिया है। मैं इसलिए तेरा शुक्र करता हूँ कि मैं इस कदर अजीब तौर से बनाया गया और कि तेरी सनतें ताजुब अंगेज हैं और तू मेरी रूह से खूब वाकिफ है। मेरी माहियत तुझसे छुपी ना रही जबकि मैं पोशीदगी में बनाया जा रहा था और जब ज़मीन की तह में मुझे तरकीब दिया जा रहा था। तेरी आँखों ने मेरे अफ़ाल देखे हैं, वो सब तेरी किताब में कलम बंद हैं और इनमें से किसी एक के भी वजूद में आने से पहले ही मेरे अय्याम मुकर्रर हुए। लेकिन ऐ खुदा, मेरे लिए तेरे मंसूबे क्या ही दुश्वार हैं, उनका शुमार क्या ही अजीम है। जब उन्हें गिनूं तो रेत से भी ज़्यादा हैं, जब इंतहा तक पहुँचूँ तो भी तेरे पास ही हूँ। ऐ खुदा, काश तू शरीर को कत्ल करे और खून रेज मर्द मुझसे दूर हट जाएं, क्योंकि वो फरेब से तेरी सरकशी करते हैं और तेरे दुश्मन दगाबाजी से पेश आते हैं। ऐ खुदावन, जो तुझसे कीना रखते हैं, क्या मैं उनसे कीना नहीं रखता? जो तेरे खिलाफ उठते हैं, क्या मुझे उनसे नफरत नहीं? मैं उनसे कामिल तौर पर कीना रखता हूँ, वो मेरे नज़दीक दुश्मन बने हुए हैं। ऐ खुदा, मुझे जांच और मेरे दिल को जान ले, मेरा इम्तिहान कर और मेरे ख्यालात को पहचान ले और देख कि आया मैं बदी की राह चलता हूँ और मुझे कदीम राह ले चल। आमीन।